40 magnetic drilling machine. आप देख रहे हैं कितनी ही जल्दी इसने फटाफट कटिंग शुरू कर दी है और एक गर्डर को काटने है। Using oil because we have not used coolant at this point, though normally coolant is advised. मैग्नेट एकदम स्ट्रॉन्ग है, कोई मशीन में वाइब्रेशन नहीं है। ये देखिए कट गया है और ये Fast and smooth cutting of the hole in the girder as compared to a normal twist drill machine. कितनी ही जल्दी इसने इतना मोटा गर्डर काट दिया है। उम्मीद करते हैं